फसल उगाती थी और अच्छे दामों में बाजार में बेचती थी, जबकि टूनी बहुत आलसी थी, इसलिए उसकी आधी से ज्यादा फसल तो उसके आलस के कारण खेतों में ही खराब हो जाती थी। ऐसे ही एक बार टूनी, ओ टूनी बहन, कहाँ हो? आज तो हमें फसल काटने के लिए जाना था ना। टुनटुनी, अभी फसल कहाँ तैयार हुई है? शाम को चलते हैं ना। फसल कब की पककर तैयार हो गई है। अगर 1-2 दिन और नहीं काटी तो सारी फसल खराब हो जाएगी। मैं खेत पर जा रही हूँ। सुबह के समय फसल काटेंगे तो अच्छा रहेगा, शाम को फिर फसल में नमी आ जाती है। टुनटुनी खेत पर चली जाती है और अपनी सारी फसल काट कर बोरों में भर लेती है और उसी दिन बाजार में बेच भी आती है। शाम को टुनटुनी चिड़िया फिर से टूनी चिड़िया के घर जाती है। क्या बात है टूनी बहन, तू आज खेत पर नहीं गई? तुझे पता है तेरी सारी फसल खराब हो रही है। अरे यार, आज ना मेरे हाथों में बहुत दर्द हो रहा है। अभी भी डॉक्टर से दवाई लेकर आई हूँ। समझ नहीं आ रहा कैसे फसल काटूं। सुन, तेरे खेत का तो काम हो गया है ना, एक काम कर, तू मेरी थोड़ी बहुत फसल काट दे। बड़ी मेहरबानी होगी तेरी। अच्छा ठीक है, मैं काट देती हूँ, तू आराम कर। टूनी को तो काम से बचने का बहाना चाहिए था, पर टुनटुनी चिड़िया तो अपनी दोस्ती निभा रही थी। पर देर होने के कारण अधिकतर हिस्सा फसल का खराब हो गया था। टूनी बहन, तेरी देर करने के कारण तेरी कितनी फसल खराब हो गई। बस ये थोड़ी सी ही फसल बची है, अब इसे बेच कर आ जाओ। यार एक काम कर, तू बेच आ, मुझे घर पर बहुत सारा काम है। अच्छा, पैसे जो भी मिले दे दियो। ठीक है, मैं बेच आती हूँ। अब तो अक्सर ही टूनी चिड़िया खेत के सारे काम टुनटुनी से करवाती थी। टुनटुनी अपने खेत के साथ साथ टूनी चिड़िया के खेत भी देखने लगी। एक रात टुनटुनी चिड़िया पर किसी जंगली जानवर ने हमला कर दिया, जिस कारण वो बहुत घायल हो गई। टुनटुनी चिड़िया चिंता में थी। उस दिन उसकी पड़ोसन बुलबुल उससे मिलने आती है। बुलबुल बहन, अब क्या होगा? बैंगन की फसल पककर तैयार होने वाली है। मैं खेत पर नहीं गई तो फसल खराब हो जाएगी, बहुत नुकसान हो जाएगा मेरा। चिंता क्यों करती हो? तुम अपनी सहेली टूनी की कितनी मदद करती हो। अपने खेतों के साथ साथ तुमने टूनी चिड़िया के खेतों को भी संभाला है। तुम टूनी बहन को बोल दो कि वो बैंगन की फसल काट देगी। तुम ठीक कह रही हो बुलबुल, आखिर मुसीबत में मेरी दोस्ती तो मेरे काम आएगी। टुनटुनी ने टूनी चिड़िया से जब मदद मांगी तो टूनी चिड़िया ने साफ इनकार कर दिया। अरे यार टुनटुनी, तू तो जानती ही है मेरे को वैसे भी ज्यादा काम करने की आदत नहीं है। मैं अपने खेतों में बड़ी मुश्किल से काम कर रही हूँ। मेरी भी फसल तैयार हो गई है। अब मैं अपनी फसल काटूं या तेरी? बहन, तू कोई और इंतजाम कर ले, मेरे बस का तो नहीं है। अच्छा, मैं चलती हूँ, मुझे खेत पर जाना है। टूनी बहन, मैंने भी तेरे लिए हमेशा काम किया है, आज तो मुझे साफ मना कर रही है। हम दोनों तो दोस्त हैं ना। हाँ, तो मैं कब मना कर रही हूँ? दोस्त तो है, पर तू देखना मैं कितना करूँ। तू भी कुछ समझ। वैसे तुझे कोई जरूरत हो तो मुझे बुला लियो, पर काम के लिए बिल्कुल मत बोलियो। काम मेरे बस का नहीं है। मुझे काम के नाम पर बुखार आ जाता है। मेरे पास फालतू बातों का टाइम नहीं है। मैं जा रही हूँ। टुनटुनी चिड़िया हैरान रह गई। जिस दोस्त के लिए वो हमेशा हाजिर रहती थी, आज वही दोस्त मतलबी बन गई। मुसीबत में काम नहीं आई। टुनटुनी चिड़िया की आंखों में आंसू आ जाते हैं। उसका साथ देने वाला कोई भी नहीं था। पर एक दिन टुनटुनी चिड़िया किसी तरह खेत पर पहुंची तो वो हैरान रह गई। उसकी बैंगन की सारी फसल सड़कर खराब हो गई थी। हे भगवान, मैंने कभी किसी का बुरा नहीं किया। मेरे साथ ही ऐसे क्यों हुआ? मैंने तो मुसीबत के समय अपनी दोस्त की हमेशा मदद की थी। आज अगर वो मेरा साथ देती तो मेरी बैंगन की फसल बच जाती। तभी पड़ोस का किसान बंटी कबूतर वहाँ आता है। टुनटुनी बहन, आप सही कह रही हो। आपने हमेशा टूनी बहन की मदद की और उन्होंने मुसीबत में आपकी मदद नहीं की। पर आप भगवान पर भरोसा रखो, सब ठीक हो जाएगा। टुनटुनी चिड़िया बहुत रोती है। उसी समय आकाश मार्ग से एक परी आती है। टुनटुनी चिड़िया, मुझसे तुम्हारे आंसू नहीं देखे जा रहे हैं। तुम्हारे साथ तुम्हारी दोस्त टूनी ने बहुत गलत किया है, पर हर पक्षी और जीव को उसके कर्मों के अनुसार ही फल मिलता है। तुमने हमेशा अच्छे कर्म किए हैं, इसलिए अच्छा ही होगा। इतना कहते ही लाल परी ने टुनटुनी खेतों पर जादुई फूंक मारी और देखते ही देखते टुनटुनी
में ताजे बैंगन की फसल लहराने लगती है। उसका पूरा खेत ताजे बड़े बड़े बैंगन से भर गया था, जिसे देखकर टुनटुनी बहुत खुश हो जाती है। और टुनटुनी को समझ आ गया था कि टूनी चिड़िया स्वार्थी है, इसलिए उसने उससे मित्रता तोड़ दी। इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि सच्चा मित्र वही होता है जो मुसीबत में काम आता है।